तो दोस्तों भाई कैसे हो आप सभी। तो दोस्तों अभी बज रहे भाई रात के 1 और भाई रात के 1 बजे मैं निकला हूँ। बहुत ही हॉरर एक लोकेशन है भाई। यहाँ पे कुछ अजीब व तरह की आवाज़ आती है यार, जिसे भाई आप सुनोगे ना तो आपके भी होश उड़ जाएंगे भाई। आप लोगों को मैं पूरा एक एक चीज़ एक एक आवाज़ सुनाने वाला हूँ भाई। ये देख सकते हो यार कितनी खतरनाक ये जगह है भाई। यहाँ पे भाई जब एक आदमी वहाँ पे गाय भैंसों के वहाँ पे भाई काम कर रहा था, तो उसके साथ कुछ ऐसी घटनाएं हुई है भाई। उसको है ना ऐसी ऐसी आवाज़ें सुनाई है इस जगह पे, जिसे सुनने के बाद है ना उसकी हालत ख़राब हो गई भाई। अभी भी डॉक्टर उसका इलाज कर रहे हैं, लेकिन भाई वो ठीक नहीं हो रहा है। उन आवाज़ों को सुन के उसकी ऐसी हालत हो गई है भाई। यहाँ से इतनी भयानक आवाज़ आती है, तो भाई पूरी दिखाने वाला हूँ। यही वो जगह है भाई जहाँ से उस इंसान को आवाज़ आई थी भाई। अकेला आ गया हूँ यार ऐसी जगह पे। कुछ भी नहीं है मेरे साथ, ना तो कुछ सेफ्टी के लिए है, कोई भी नहीं है साथ में। अकेला हूँ और पूरा घूम रहा हूँ भाई। वापस कुछ अजीब तरह की मोमेंट हुई है भाई। किसी के चलने की आवाज़ आ रही है। कैमरे में पता नहीं रिकॉर्ड हुई या नहीं हुई भाई। उस साइड एक बार जाके देखता हूँ यार। ओए तेरी भाई, कितनी भयानक जगह है यार। बहुत ही डरावनी जगह है भाई। ओए तेरी भाई, ऐसा लगा जैसे ना कोई निकल के गया है भाई इधर से। कौन हो सकता है यार। दोस्तों वहां से कोई निकल के गया शायद, ऐसा लगा मुझे। कौन हो सकता है यार। भाई घंटियों की आवाज़ आ रही है, कैमरे में पता नहीं रिकॉर्ड हो रही है या नहीं हो रही है, लेकिन है ना किसी के घंटी जैसी, जैसे घंटियाँ बजती है ना, ऐसी घंटियों की आवाज़ आ रही है यार। कुछ अजीब तरह की आवाज़ है भाई। ये सुनो आप लोग आवाज़ घंटियों की। आवाज़ कहाँ से आ रही है लेकिन कुछ समझ में नहीं आ रहा है अभी। आवाज़ कहाँ से आ रही है घंटियों की, ये समझ में नहीं आ रहा। ओए ओए तेरी, बाप रे। भाई कुछ समझ में नहीं आ रहा यार। हो क्या रहा है यार मेरे साथ। ओए, भाई बहुत ही डरावनी जगह यार। इतनी डरावनी जगह मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखी भाई कभी भी। यार कौन हो सकता था वो भाई जो निकल के गया था यार। भाई इसके अंदर जाके देखता हूँ क्या चीज़ है भाई। हो सकता है यहीं पे छुपा हो वो आदमी। ओए बाप रे भाई, इतनी सारी मिर्चियाँ भाई, देख सकते हो यार। बाप रे, कितनी सारी मिर्ची है इस कमरे में। भाई गेट को बंद करता हूँ वापस। ओए बाप रे, ओए तेरी। ओए ओए भाई, कोई है यहाँ पे। हेलो, कोई है।
कुछ भी समझ में नहीं आ रहा यार। ऐसा लग रहा है बार बार जैसे मेरे आसपास कोई घूम रहा है, मेरे पीछा कर रहा है कोई। लेकिन भाई कैमरे में अभी तक कुछ भी रिकॉर्ड नहीं हुआ है। हल्की सी किसी के चलने की आवाज़ आई थी, जैसे कोई मेरे पास से निकल के गया, लेकिन भाई वो भी मुझे दिखा नहीं है यार। कौन हो सकता था भाई वो? भाई बाहर जाके देखता हूँ, अगर वो इंसान सामने आ जाएगा ना तो भाई सब कुछ साफ हो जाएगा कि इस जगह पे रियल में कुछ है या नहीं है। ओए तेरी, ओए वापस वापस आवाज आई है इस साइड से। भाई लेकिन घंटियों की आवाज़ लगातार आ रही है, घंटियों की आवाज़ लगातार आ रही है भाई। कुछ समझ में नहीं आ रहा यार। भाई ये जगह है ना कुछ अजीब ही है यार, महसूस हो रहा है। ओए भाई किसी की आंखें चमक रही है वहां पे, किसी की आंखें चमक रही है वहां पे। ये क्या चीज है भाई? भाई वहां पे कोई है यार, वहां पे कोई है भाई, आंखें चमक रही है यार किसी की। ओए तेरी, ओए बाप रे भाई, दोस्तों ओए तेरी भाई, वहां पे कोई है यार भाई, आंखें चमक रही है वहां पे। दोस्तों डर के कारण है ना हालत ख़राब हो रही है यार, अकेले की भाई। यहाँ पे भाई मैं निकल रहा हूँ अभी यहाँ से, भाई टीम के साथ आऊँगा, किसी ना किसी को लेके आऊँगा, फिर इस जगह को पूरा विज़िट करूँगा भाई। अभी आज का वीडियो यहीं ख़त्म करता हूँ भाई, क्योंकि है ना डर के कारण मेरी तो हालत यहाँ पे है ना ख़राब हो रही है भाई। अभी मैं निकल रहा हूँ यहाँ से भाई, मिलते हैं अगले वीडियो में। तो भाई प्लीज़ यार सब लोग लाइक करके जाना, कोई भी ऐसे मत जाना भाई। ऐसा लग रहा है जैसे मेरे आसपास कोई है यार। भाई अभी निकलता हूँ यार यहाँ से।